तो भाई हमारे मिट्ठू के नखरे देखो। ये देखो, ये सो रहा है और कपड़ा ऊपर लेके इधर सो रहा था। ये देखो, अभी भी वैसे ही लेटा हुआ है। ये सारी रात ऐसे ही सोता रहा यहाँ पे। मिट्ठू सो रहा है। ये देखिए कितने आराम से सो रहा है। सो जाओ भाई।